हे गाइस, इट्स मी अक्षय एंड यू आर वाचिंग एन इंटरेस्टिंग चैनल कॉल्ड इंडियन हाईटेक। सो गाइस, आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं एक पीसी बिल्ड अंडर 30,000। अगर आपका भी बजट 30,000 रुपीज़ है एंड आप एक पीसी बिल्ड करने वाले हो एंड गाइस एक फुल पीसी बिल्ड नहीं होने वाला है, जस्ट सीपीयू होने वाला है एंड गाइस एक राइजन बेस्ड पीसी हम बनाने वाले हैं। इस पीसी में आप हाई सेटिंग्स में मतलब आप 1080p हाई सेटिंग्स में कोई भी गेम खेल सकते हो और उसमें आपको 60+ FPS देखने को मिलने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और बेल आइकन को दबाना ताकि मैं जब भी नई वीडियो डालूँ आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। एंड गाइज आप लोगों को सबसे पहले थैंक यू गाइज, आप लोगों ने हमारे चैनल के सब्सक्राइबर 800 कंप्लीट कर दिए। ऐसे ही हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहिए ताकि हमारे चैनल के सब्सक्राइबर 1000 कंप्लीट हो जाए। जैसे हमारे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे, आप लोग के लिए एक पीसी गेम का गिव अवे एंड 100 डायमंड्स, फ्री फायर के 100 डायमंड्स आपको मैं गिव अवे करने वाला हूं। तो भाई जल्दी से हमारे चैनल के सब्सक्राइबर 1000 कंप्लीट कर दो। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबाना, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। सो विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम, लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। ये जो हम 30,000 रुपीज़ का पीसी बिल्ड करने वाले हैं, ये पीसी बिल्ड एक राइजन बेस्ड पीसी बिल्ड होने वाला है। एंड गाइस 30,000 रुपीज़ के अंदर हम जो भी कंपोनेंट्स लेने वाले हैं वो सारे गेमिंग कंपोनेंट्स होने वाले हैं। एंड गाइस इस पीसी में मॉनिटर, कीबोर्ड एंड माउस इंक्लूडेड नहीं होने वाला है, जस्ट सीपीयू इंक्लूडेड होने वाला है एंड फुल सीपीयू इंक्लूडेड होने वाला है। इस पीसी में आप बहुत ज़्यादा अच्छी गेमिंग कर सकते हो। तो गाइस इस वीडियो का एंड तक देखना। तो गाइस इस पीसी बिल्ड में जो हम कैबिनेट यूज़ करने वाले हैं वो होने वाली है चिपट्रॉनिक्स की तरफ से, चिपट्रॉनिक्स की X310B मिड टावर कैबिनेट, जिसमें आप गाइस बड़े से बड़ा मदरबोर्ड लगा सकते हो। 280 mm तक का आप इसमें ग्राफिक कार्ड लगा सकते हो। एंड गाइस इसमें आपको 2 HDD का स्लॉट देखने को मिलता है। आप इसमें गाइस अपनी SSDs भी लगा सकते हो इजीली। गाइस ये बहुत बड़ा कैबिनेट है। इस कैबिनेट के बारे में बात करें तो गाइस के फ्रंट में आपको देखने को मिलती है एक RGB लाइटनिंग, यानी कि RGB की एक आपको यहाँ पे स्ट्रिप देखने को मिलती है फ्रंट में। एंड साइड में आपको एक चिपट्रॉनिक्स की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। इसका साइड पैनल जो है वो एक ट्रांसपेरेंट पैनल है। अंदर आप चाहें तो RGB फैंस लगा सकते हो, RGB स्ट्रिप्स लगा सकते हो अगर आप लगाना चाहते हो। एंड इस पीसी बिल्ड में जो भी मैं आपको पार्ट्स बताने वाला हूँ तो गाइज वो सारे के सारे इस कैबिनेट के अंदर इजीली फिट हो जाएंगे और गाइज आपको इस काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्पेस मिल जाएगा यहाँ पे केबल मैनेजमेंट के लिए। तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, हमारा यहाँ पे कैबिनेट हो चुका है। ये कैबिनेट मैं आपको बता दूँ तो गाइज ये कैबिनेट आपको मिलेगी यहाँ पे 1500 रुपीज़ की। इसके दो मॉडल्स आते हैं, एक आता है X310B एंड एक है X410B। तो गाइज जो 410B है वो थोड़ा 4 और 500 रुपीज़ थोड़ा ज़्यादा कॉस्टली है एंड ये थोड़ा ज़्यादा सस्ता है। तो गाइज वो मतलब सेम ही है, थोड़ा सा डिफरेंस उसमें आपको देखने को मिलता है। उसमें आपको यहाँ पे गाइज जो आपका वो PSU है उसमें आपको शाउट देखने को मिलता है, PSU का एक शाउट जहाँ पे आप PSU अलग से लगा सकते हो, हार्ड डिस्क अलग से लगा सकते हो। बट जो X310B है उसमें आपको यहाँ पे शाउट नहीं देखने को मिलता है। तो गाइज 1500 रुपीज़ की हमारी कैबिनेट हो चुकी थी। एंड गाइज कैबिनेट के बाद हमने जो यहाँ पे पावर सप्लाई यूनिट यहाँ पे यूज़ की है वो यहाँ पे थर्मल टेक की तरफ से आने वाली लाइट पावर 450 वाट की PSU यूज़ की है, जो कि आपको ईजिली मिल जाएगी ऑनलाइन मार्केट में 2000 रुपीज़ की। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैं दे दूंगा। यानी कि जो भी मैं इस पीसी बिल्ड में पार्ट यूज़ कर रहा हूँ उन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं प्रोवाइड कर दूंगा। तो गाइस इस पीसी बिल्ड में हमने जो मदरबोर्ड यूज़ किया है वो है गाइस MSI की तरफ से आने वाला A320M मदरबोर्ड। इस मदरबोर्ड की बात करें तो गाइस इसमें आपको देखने को मिलता है HDMI पोर्ट, USB पोर्ट्स, यहाँ पे आपको DVI पोर्ट भी देखने को मिलता है, ऑडियो पोर्ट्स देखने को मिलते हैं। एंड बात करें इसकी CPU सॉकेट की तो गाइस इस मदरबोर्ड में गाइस AM4 सॉकेट सपोर्टेड है। इसमें आप 16 GB ऑफ मैक्सिमम रैम लगा सकते हो। इसके दो मॉडल्स आते हैं, एक आता है गाइस A320M एंड एक आता है A320M Max। एंड गाइस जो सेकंड मॉडल आता है वो आता है A320M Max, जिसमें आपको 32 GB रैम मैक्सिमम सपोर्ट देखने को मिलता है। तो गाइस इस जो मैं आपको ये मदरबोर्ड बता रहा हूँ, इस मदरबोर्ड में आप गाइस जो मैं प्रोसेसर बताऊँगा वो भी लगा सकते हो, 8 GB 2 स्टिक्स लगा सकते हो जिससे आपकी रैम 16 GB की हो जाएगी। इसमें गाइस आप चाहो तो गाइस यहाँ पे मतलब अगर आप लोगों के पास फैन भी है 8 GB वाला तो उसमें भी लगा सकते हो। इसमें आपको गाइस यहाँ पे ग्राफिक कार्ड का स्लॉट भी देखने को मिल जाता है। तो गाइस ये जो मदरबोर्ड है ये ज़्यादा बड़ा मदरबोर्ड नहीं है, मीडियम साइज़ का ये मदरबोर्ड है। एंड गाइस इस मदरबोर्ड की प्राइसिंग की बात करें तो गाइस ये मदरबोर्ड आपको गाइस यहाँ पे 3500 रुपीज़ का इजीली अमेजोन में मिल जाएगा। अभी रेट्स थोड़े बड़े हुए हैं बट जैसे ये कम हो जाते हैं ये डील में आपको 3000 रुपीज़ का भी मिल सकता है, बट 3500 रुपीज़ का आपको ये इजीली अमेजोन में मिल जाएगा। तो गाइस हमारा होल ऑफ द बजट हो चुका था अभी यहाँ पे 7000 रुपीज़। एंड गाइस हम अब बात कर लेते हैं हम अपनी रैम की। जो गाइस हमने इसमें रैम ली है वो है यहाँ पे आने वाली कॉर्सेर की वेंजेंस सीरीज़ की 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम। ये रैम आपको 3000 रुपीज़ की इजीली मिल जाएगी। अभी रेट्स थोड़े बड़े हैं, आपको ये 3000 रुपीज़ की मिल जाएगी इजीली। जैसे हमारा लॉकडाउन खत्म होता है वैसे ही आपको ये मिल जाएगी। एंड का इस रैम की बात करें तो ये 8 GB की रैम है। इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा।
तो गाइस हमारा होल ऑफ द बजट हो चुका था 10,000 रुपीज़ एंड 20,000 हमारे पास बचे थे। तो गाइस अब यहाँ पे हमारी बात आती थी प्रोसेसर की। तो गाइस मैंने प्रोसेसर बहुत ज़्यादा सोचा, तो गाइस Ryzen 5 थोड़े आपको कॉस्टली मिलेंगे एंड गाइस उसमें वो परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी। तो गाइस यहाँ पे मैंने Ryzen 3 3200G इस पीसी बिल्ड में यूज़ किया। तो गाइस ये Ryzen 3 3200G होने वाला है। इसमें आपको देखने को मिलती है 4 कोर्स एंड 4 थ्रेड्स। इसकी बेस क्लॉक की बात करें तो इसकी बेस क्लॉक है 3.6 GHz एंड इससे आप गाइस ओवरक्लॉक कर सकते हो 4 GHz तक। एंड गाइस प्रोसेसर की बात करें तो गाइस की जो TDP है वो है 65 वॉट। एंड गाइस ये जो प्रोसेसर है, ये प्रोसेसर आपको काफ़ी अच्छी गेमिंग करवा देगा। अगर आप इसकी जगह i3 9100 लेते हो तो उसमें आपको ऐसी परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिलती है, बिकॉज गाइस इसके अंदर आपको रेडियन के वेगा 8 ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं, जो कि गाइस मैं मानता हूँ अगर आपके पास ग्राफिक कार्ड नहीं है तब भी आपको ये काफ़ी अच्छी गेमिंग करवा देगा। एंड इस प्रोसेसर की प्राइसिंग की बात करें तो ये आपको ईजिली 7,000 रुपीज़ का मिल जाएगा अमेजोन में। अभी थोड़े रेट बढ़े हुए इसके भी, ये आपको 8,500 का मिलेगा अगर अभी आप इसे परचेज़ करते हो। तो वैसे अगर आप इसे लॉकडाउन के बाद परचेज़ करोगे तो आपको ये 7,000 रुपीज़ का ईजिली मिल जाएगा। इस प्रोसेसर के अंदर आपको देखने को मिलता है यहाँ पे CPU फैन भी इसी में देखने को मिलता है, प्रोसेसर भी इसी में मिलता है। एंड गाइस मतलब अगर आप अमेजोन से मंगाते हो तो फुल आपको पैकिंग के साथ ये प्रोसेसर मिल जाएगा। आप इसे वहाँ से मंगा सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। तो गाइस हमारा होल ऑफ द बजट हो चुका था यहाँ पे गाइस 17,000 रुपीज़। एंड गाइस यहाँ पे अभी हमें यहाँ पे लेनी थी हमारी स्टोरेज यूनिट। तो गाइस स्टोरेज यूनिट यहाँ पे जो मैंने यूज़ की है इस बिल्ड में वो होने वाली है यहाँ पे सीगेट की पैराकुडा वाली 1 GB हार्ड ड्राइव। इसमें आपको 64 MB कैशे मेमोरी देखने को मिलती है, 6 Gbps इसकी स्पीड है। एंड गाइस अगर आप इसे परचेज करते हो तो आपको ये ईजिली 3,000 रुपीज़ की मिल जाएगी अमेजोन में। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं प्रोवाइड कर दूंगा। तो गाइस 20,000 हमारा होल ऑफ द बजट हो गया था एंड 20,000 के बाद 10,000 हमारे पास बचे थे। तो 10,000 हमें लेना था यहाँ पे हमारा ग्राफिक कार्ड। तो गाइस ग्राफिक कार्ड जो इस पीसी बिल्ड में हम यूज़ करने वाले हैं वो होने वाला है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला रेडियन RX 570 ग्राफिक कार्ड। एंड गाइस जो ग्राफिक कार्ड ये मैं वर्जन 2.0 वाला आपको बता रहा हूँ। अगर आप फर्स्ट वर्जन इसका लेते हो वो आपको थोड़ा सस्ता पड़ेगा। वर्जन 2.0 जो है वो गाइस ज़्यादा एडवांस वर्जन है इसका। एंड ये एक 4 GB का ग्राफिक कार्ड है। इस ग्राफिक कार्ड में आप गाइस 1080p हाई सेटिंग्स में GT5 गेम को 60+ FPS में खेल पाओगे। अगर आप अपने जो आपके मदरबोर्ड में जो आपने CPU लगा रखा है, प्रोसेसर लगा रखा है, उससे अगर आप ओवरक्लॉक कर देते हो 4 GHz तक तो गाइस आपको ईजिली यहाँ पे 60 FPS देखने को मिलने वाले हैं GTA5 गेम के अंदर। एंड गाइस जो ग्राफिक कार्ड होने वाला है ये ग्राफिक कार्ड गीगाबाइट की तरफ से आता है। इस ग्राफिक कार्ड की प्राइसिंग की बात करें तो गाइस ये 10,000 रुपीज़ का इजीली मिल जाएगा आपको। अभी आपको ये 12,000 रुपीज़ का मिलेगा, बट लॉकडाउन के बाद आपको ये 10,000 रुपीज़ का इजीली मार्केट में मिल जाएगा। एंड गाइस जिसका वर्जन 1.0 वो भी आप ले सकते हो, वो थोड़ा अलग है। बट ये जो ये 2.0 ये थोड़ा ज़्यादा एडवांस वर्जन है। इसमें आपको 4 HDMI पोर्ट्स देखने को मिलते हैं। इस ग्राफिक कार्ड को आप इस मदरबोर्ड में अगर आप इस CPU के साथ पेयर करते हो तो आपको काफ़ी ज़्यादा अल्टीमेट परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। तो गाइस अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा होगा तो गाइस आप इसमें आप चाहो तो SSD लगा सकते हो, अपना मॉनिटर ले सकते हो, कीबोर्ड एंड माउस ले सकते हो, एंड RGB लाइटनिंग्स लगा सकते हो, RGB फैंस लगा सकते हो अपने इस पीसी में। बट गाइस यहाँ पे 30,000 के अंदर एक Ryzen बेस्ड पीसी बिल्ड करना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम था। तो गाइस इसलिए मैंने यहाँ पे गाइस यहाँ पे मॉनिटर, कीबोर्ड एंड माउस यहाँ पे इस पीसी बिल्ड में यूज़ नहीं किए हैं, यानी कि इस पीसी बिल्ड में सिर्फ CPU ही है। तो गाइस ये आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, आप दोस्तों के साथ शेयर करना, और गाइस हमारे चैनल की जल्दी सब्सक्राइब 1000 कंप्लीट करना ताकि मैं आप लोगों के लिए गिव अवे ला सकूं। एंड गाइस ताकि गाइस हमारे चैनल में गाइस लाइव स्ट्रीमिंग इनेबल हो जाए एंड कम्युनिटी टैब जल्दी से ओपन हो जाए। एंड गाइस मैं आपको एक और बात बता देता हूँ, अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए नीचे आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एवरी संडे गेमिंग वीडियो अपलोड करता हूँ मैं, जाके देख लेना मेरी प्लेलिस्ट टैब में, जाके देख लेना संडे पीसी गेमिंग नाम की एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पे मैं अपलोड करता हूँ एवरी संडे गेमिंग वीडियोस। देख लेना वहाँ पे जाके। अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता सकते हो। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लो, नीचे जाके कमेंट कर लो। अगर आपकी कोई भी क्वारीज है, डाउट्स है, जल्दी से जाके कमेंट कर लो। आई होप आप लोग को अच्छी लगी हुई वीडियो। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड बाय बाय फ्रेंड्स।